हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम क्रिया करेंगे गीली मिट्टी से क्रिया करेंगे। जैसे मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी, आपने वैसे ही बनाकर दिखाना है। बोलो हाँ जी मैम। सबसे पहले देखो, ये क्या है? पानी। ये क्या है? मिट्टी। ओके, हम इसमें क्या डालेंगे? थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि इसको गीला कर सके। हमने इसको गीला कर लिया। अब देखो कैसे क्या करना है, ध्यान से देखो। ऐसे आपने ना मिट्टी को उठाना है। ये क्या बन गया इसका? मिट्टी का क्या बना दिया मैम ने? लड्डू। क्या बन गया मिट्टी का? लड्डू। अब ऐसे ही हम इसका क्या बनाएंगे? दीपक। इसको ऐसे करो। ये देखो बच्चे, क्या बन गया? ये दीपक। क्या बन गया? दीपक। अब सभी ने ना ऐसे ही इसमें से मिट्टी लेनी है। पहले क्या बनाओगे? लड्डू बनाकर दिखाओ। ऐसे करके लड्डू बनाकर दिखाओ। लो थोड़ी थोड़ी सी मिट्टी, थोड़ी थोड़ी लेनी है। ये लो तुमको। हाँ जी हाँ, ले तुसी भी लो। हनी सिंह अपने कपड़े दे नहीं लानी। हाँ जी, बनाकर दिखाओ ऐसे। ऐसे करके बनाकर दिखाओ। जिसने बना लिया शो करके दिखाओ। वेरी गुड। ये देखो कृष्ण ने कितना अच्छा लड्डू बनाया। इसको हम यहाँ पे रख देते हैं, तुम भी यहाँ रख दो। अब देखो हम क्या बनाएंगे, इससे क्या बनाएंगे? रोल। अब थोड़ी सी मिट्टी लेकर ऐसे ना रोल बनाकर दिखाओ। ऐसे ऐसे रोल बनाकर दिखाओ। लो दोबारा मिट्टी, एक एक करके लो, ज्यादा गीली नहीं लेनी। उधर लो, पहला नु हाथ ना लेवे करो। हाथ से ऐसे राउंड राउंड घुमाओ, घुमाओ राउंड राउंड। ऐनी नहीं बनानी, छोटी बनाओ अभी। हाँ जी हाँ जी। अब क्या बनाएंगे हम? अब देखो ध्यान से क्या बनाएंगे। ऐसे करके आपने सर्कल बना देना है। ऐसे मिट्टी बना लेकर गोला बनाकर उसको प्रेस करके ऐसे गोला बना देना है। कपड़ों पे ना लगाओ बच्चे, कपड़े गंदे नहीं करने। आगे करो के करो, आगे। वेरी गुड। ये देखो प्रभजोत ने बना दिया। वेरी, थोड़ा सा इसको ना और लेकर बनाओ। ऐसे ऐसे करके ना इसको हाथ में लो। अब इसको ऐसे दबा दो। वेरी गुड। अभिजीत ने भी बना दिया। ये देखो इसने कितना अच्छा बनाया। ये देखो गोल गोल। ये क्या बन गया? सर्कल। क्या बन गया ये? सर्कल। क्या बनाया? सर्कल। क्या बनाया ये? और ये क्या बनाया था? लड्डू। ये क्या बनाया था? लड्डू। और ये क्या बनाया था? मैम ने दीपक बनाया था, वो कहाँ रख दिया? दोबारा बना देते हैं। ये देखो दीपक भी बन गया हमारा। क्या बन गया? दीपक। ये क्या बनाया आप सभी ने? रोल। ऐसे करके क्या बनाया है? ये क्या बनाया है? और क्या बनाओगे? ये देखो कैसे क्या बनाएंगे। देखो ध्यान से देखो कैसे बनाएंगे। पहले देखो क्या बनाऊंगी मैं, देखो ध्यान से। पहले इसको ऐसे गोल गोल करो। कर लिया? पहले ध्यान से देखो, हनी सिंह रख दो यहाँ पे। गोल गोल करके इसके ऐसे ऐसे हम क्या बनाएंगे? ऐसे रोल करके इसको ऐसे खोलकर चिड़िया बना देंगे।
चिड़िया। ये देखो क्या बन गई, चिड़िया। क्या बन गई, चिड़िया। क्या बन गई। चिड़िया। अब तुम बनाकर देखो सभी। आ लो, पानी ना डोल दो। आ लो, फिर इसको ऐसे करो, राउंड करके इसको ऐसे कर लो। बनाना नहीं आया, ले तन्नू हेल्प करूँ मैं आपको। ये मिट्टी ज्यादा गीली है, ये वाली ले लो, इसको ऐसे कर दो। ये देखो ऐसे बनानी है। हाँ देखो हनी सिंह ने भी बना ली।